إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس وقال جل وعلا وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. میرے محترم دینی بھائیوں, نوجوان ساتھیوں اور قابل احترام ماں اور بہنوں, آج اس پورے دن میں ایک بہت ہی عمدہ عنوان ہمارے سامنے ہے, احادیث قدسیہ. وہ حدیثیں جن میں اللہ رب العالمین کا فرمان بیان ہوا ہے, ایسی حدیثیں جن میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یوں فرمایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ساری انسانیت کے لیے نبی اور رسول بنا کر بھیجا, اور آپ کی طرف وحی کی تاکہ آپ اس وحی کے ذریعے سے لوگوں کو اللہ کے سچے دین اور زندگی کے مقصد سے باخبر کریں. آپ پر یہ ذمہ داری ڈالی کہ آپ لوگوں کو حق اور باطل میں فرق کرنا سکھائیں, حق کی اتباع کرنے کی تلقین کریں, اور آپ اس حق پر عمل کر کے دکھائیں تاکہ لوگ آپ کو دیکھ کر آپ کا اسوہ اختیار کریں. یہ ذمہ داری اتنی عظیم تھی کہ اللہ رب العالمین نے تأکید کے ساتھ آپ کو اس کا حکم دیا. اللہ نے فرمایا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. اور تأکیداً اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, اے رسول جو کچھ آپ کے رب کی طرف سے آپ کی طرف نازل کیا گیا ہے اسے پہنچا دیجئے. وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ, اگر آپ نے ایسا نہیں کیا تو آپ نے رسالت کی ذمہ داری پوری نہیں کی, رسالت کا حق ادا نہیں کیا. واللہ یعصمک من الناس, یہ اللہ ہے جو لوگوں سے آپ کو بچائے گا. اگر آپ کو ڈر ہو کہ اللہ کی طرف سے آنے والی وحی لوگوں تک پہنچانے میں لوگ آپ کے دشمن بنیں گے, ان کی خواہشات کے خلاف جب آپ ان کو حق بات بتاؤ گے, رسم و رواج کے خلاف جب آپ حق بات پہنچاؤ گے, سماج آپ کا دشمن بنے گا. اگر آپ کو ڈر ہے تو آپ اس بات کو بھی یاد رکھیں, آپ پہنچائیے اللہ آپ کی حفاظت کرے گا. آپ کو دعوت کا حکم دیا گیا, تبلیغ کا حکم دیا گیا, اور ساتھ ہی اس بات کا وعدہ کیا گیا کہ اگر آپ نے اپنی ذمہ داری پوری کی تو اللہ کی طرف سے آپ کی حفاظت کی جائے گی. اسے بات معلوم ہوتی ہے ایک طرف کہ یہ بہت بڑا فریضہ ہے اور اس کو ادا کرنا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ, اگر آپ نے پیغام نہیں پہنچایا, ہر بات نہیں پہنچائی جس کا حکم دیا گیا کہ پہنچائیے, کچھ چھپا لیا, تو چاہے آپ بہت ساری باتیں بتائیں اگر ایک بھی بات چھپا لیا آپ نے تو آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا. امانت داری کا تقاضا یہ تھا
कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की तरफ से आने वाली तालीमात को लोगों तक साफ साफ पहुंचा दें, और आपने पहुंचाया। इसी के साथ इसमें दूसरी बात यह है कि इस ज़िम्मेदारी को अदा करने पर अल्लाह की तरफ से हिफाजत का वादा है। ये हमारे लिए भी है कि समाज में दावत व तबलीग, लोगों की तरबियत व इस्लाह, इस ज़िम्मेदारी को निभाने में हमारी हिफाजत है। अल्लाह की हिफाजत पाने के लिए अल्लाह की तरफ से आए हुए पैगाम को लोगों तक पहुंचाना ज़रूरी है। आज आलमी एतबार से जो हालात हैं उसमें भी ये गौर करने की चीज़ है कि अल्लाह की हिफाजत के लिए एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी जो उम्मत की है, वो क्या ज़िम्मेदारी है? लोगों तक हक बात को पहुँचाना। कुंतुम खैरा उम्मतिन उख्रिजत लिन्नास तामुरूना बिलमारूफ़ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनूना बिल्लाह। आप देखिए इस आयत में भी वही बात है कि तुम बेहतरीन उम्मत हो जिसे लोगों के लिए चुनकर अलग किया गया है, निकाला गया है। तुम भलाई का हुक्म देते हो, बुराइयों से रोकते हो, और अल्लाह पर ईमान रखते हो। अल्लाह पर ईमान रखते हो, अल्लाह पर यकीन रखते हो, अल्लाह के वादों पर और अल्लाह ताला पर एतमाद रखते हो, तवक्कुल करते हो हिफाजत के लिए। ये दावत की ज़िम्मेदारी अदा करने के बाद अल्लाह की तरफ से हिफाजत का इंतज़ाम होता है। तो ये जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बतौर रसूल था, वहीं हमारे लिए भी वादा बतौर उम्मती और आपके पैरोकार होने के एतबार से, मुत्तबे होने के एतबार से। इसलिए कि दावती ज़िम्मेदारी अल्लाह ताला ने जहाँ नबी पर डाली, वहीं आपके उम्मतियों पर भी, जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ुद अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि आप इसको पहुँचाएँ। उल हादिही सबीली अदउ इलल्लाह अला बसीरतिन अना व मन इत्तबअनी व सुभानल्लाहि व मा अना मिनल मुशरिकीन। ए नबी, आप कह दीजिए उल हादिही सबीली, ये मेरा रास्ता है। अदउ इलल्लाह, मैं लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ। अला बसीरतिन, बसीरत के साथ, हिकमत के साथ, सूझबूझ के साथ, दलील के साथ, यकीन के साथ। अना व मन इत्तबअनी, मैं भी और मेरी इत्तबा करने वाले भी हैं। मालूम हुआ कि ये जहाँ आपका काम है, वहीं आपके मुत्तबईन का, आपकी इत्तबा करने वालों का भी काम है कि मुसलसल अल्लाह ताला की तौफीक से वो हक बात को लोगों तक पहुंचाते रहें। वह सुबहान अल्लाह व मा अना मिनल मुशरिकीन, और सुबहान अल्लाह मैं मुशरिकीन में से नहीं। यानी जहां अल्लाह की तरफ बुलाना हो, अल्लाह की बड़ाई बताना हो, अल्लाह की आज़मत का तारुफ़ कराना हो, वहीं उसके साथ साथ शिर्क से बरात भी होना चाहिए। खाली अच्छी अच्छी मीठी मीठी बातें बोलना नहीं, अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह की अज़मत, अल्लाह का तारुफ़ कराने के साथ साथ अल्लाह के साथ शिर्क से लोगों को रोकना और शिर्क से बराअत का ऐलान करना, ये भी ज़रूरी है। जहाँ तौहीद बताना ज़रूरी है, ईमान बताना ज़रूरी है, वहाँ शिर्क से डराना भी ज़रूरी है। तो ये ज़िम्मेदारी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदगी भर निभाते रहे। आखिरी वक्त तक आप लोगों को तौहीद की दावत देते रहें, अल्लाह के पैगामात पहुँचाते रहें। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फ़रमाया, वअन्ज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़िला इलैहिम वलअल्लहुम यतफक्करून। ए नबी, हमने आपकी तरफ, वअन्ज़लना इलैका ज़िक्रा, आपकी तरफ इस ज़िक्र को, नसीहत की किताब को नाजिल किया है। क्यों नाजिल किया? लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़िला इलैहिम, ताकि आपकी तरफ, आपके रब की तरफ से जो नाजिल हुआ है उसे आप साफ साफ पहुँचा दें। वलअल्लहुम यतफक्करून, और ताकि वो गौर फिक्र करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ क्या नाजिल हुआ? दो चीज़ें हैं, एक किताब और दूसरे हिकमत। इन दो चीज़ों की तालीम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को देते थे। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया,
يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. یہ رسول کیا کرتا ہے؟ لوگوں کو اللہ کی آیتیں پڑھ کے سناتا ہے، انہیں پاک کرتا ہے تربیت کے ذریعے سے، اور ویعلمہم الکتاب والحکمہ، انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے. کتاب و حکمت سے مراد کیا ہے؟ کتاب و حکمت سے مراد کتاب، اللہ کی کتاب قرآن، اور حکمت سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، وہ فہم جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کا یا قرآن کی آیات کو سمجھانے کے اعتبار سے آپ کو دیا. تو اس اعتبار سے آپ دو چیزیں سکھاتے تھے، ایک اللہ کی طرف سے آنے والی کتاب قرآن، اس کے الفاظ جوں کہ توں لوگوں کو پہنچانا، دوسرے اس کا جو فہم ہے وہ بھی لوگوں کو سکھانا. معلوم ہوا کہ اللہ کی طرف سے دو باتیں آپ کی طرف القا کی گئیں، ایک قرآن، دوسرے اس قرآن کا فہم. قرآن کے علاوہ بھی آپ کی طرف وحی آتی تھی، اور آپ نے ما نزل الیہم کہ یعنی جو کچھ آپ کی طرف نازل ہوا ہے ان کے لیے آپ اس کو پہنچا دیجئے، میں دونوں چیزیں آتی ہیں، قرآن کا پہنچانا اور قرآن کے ساتھ ساتھ اللہ کی طرف سے جو وحی، جس کو وحی خفی کہتے ہیں، اس کو بھی آپ پہنچاتے تھے. انہی میں سے ایک چیز احادیث قدسیہ ہے. اللہ تعالیٰ نے جو علم آپ کو دیا اس میں سے ایک علم تو وہ ہے جو قرآن ہے، لیکن قرآن کے علاوہ بھی آپ کی طرف وحی کی گئی. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور بھی علم دیا جو قرآن ہی سے مستنبط ہے. قرآن کا صحیح فہم یہ بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم ہی میں فرمایا تھا ان علینا جمعہ و قرآن، ہمارے ذمے ہیں کہ اس قرآن کا آپ کے سینے میں جمع کر دینا اور آپ کی زبان سے پڑھوا دینا. ان علینا جمعہ و قرآن فاذا قرأناه فاتبع قرآنہ، تو لہٰذا جب ہم اس کو پڑھیں تو آپ خاموشی سے سنتے رہیں، اس پڑھنے کی پیروی کریں. جبریل جب پڑھیں آپ اس کو سنیے. اور کہا کہ ثم ان علینا بیانا، پھر اس کے بعد ہمارے ذمے ہیں اس کی وضاحت آپ کے لیے کرنا. تو جہاں قرآن کا پڑھنا آپ کے ذمے تھا، اسی کے ساتھ ساتھ قرآن کا بیان بھی اللہ کی طرف سے آیا. تو ایسی چیزیں جو قرآن کے علاوہ آئیں اسے سنت کہا جاتا ہے یا اسے حکمت کہا جاتا ہے. اور اسی حکمت میں سے یہ بات بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسی باتیں بھی آپ کو بتائیں جو بعین ہی قرآن میں نہیں ہیں، ایسی احادیث جن میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے لیکن وہ قرآن میں نہیں ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ احادیث قدسیہ. احادیث قدسیہ وہ حدیثیں ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو عطا کی گئیں، اللہ کا فرمان، اور وہ قرآن میں نہیں ہے. اس کو احادیث قدسیہ بھی کہتے ہیں، احادیث ربانیہ بھی کہتے ہیں، احادیث الہیہ بھی کہتے ہیں. علماء نے اس کے لیے مختلف الفاظ ذکر کیے ہیں، الاحادیث القدسیہ، الاحادیث الالہیہ، الاحادیث الربانیہ. کہ احادیث قدسیہ، احادیث، کیوں اس کو احادیث قدسی کہتے ہیں؟ احادیث ربانی، احادیث الہی، اس لیے کہ وہ ہوتی تو حدیث ہے لیکن اس میں بیان نہیں ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا. ایسی تمام احادیث جس میں اللہ کی بات ہو اسے حدیث قدسی کہتے ہیں. شیخ بن باز رحمہ اللہ فرماتے ہیں وَيَدْخُلُ فِي الْوَحْيِ الثَّانِي، وحی کی دو قسمیں، ایک وحی قرآن، دوسرے سنت. قرآن کے علاوہ جو وحی ہے یہ دوسری وحی ہے. کہتے ہیں وَيَدْخُلُ فِي الْوَحْيِ الثَّانِي الَّذِي أُوتِيَهُ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ الْأَحَادِيثُ الْقُدْسِيَّةُ. قرآن کے علاوہ جو دوسری وحی آپ پر کی گئی اسے احادیث قدسیہ کہا جاتا ہے. التی یرویھا الرسول عن ربہ عز وجل، یہ وہ احادیث ہیں
जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब से रिवायत करते हैं, जिसमें अल्लाह का फरमान हो। फ़हिय वहयुम मिनल्लाहि व मिन कलामिही सुबहानह, और ये अहादीस अल्लाह की तरफ से वही की गई हैं और वो अल्लाह का कलाम हैं। वलाकिन लैस लहा हुक्मुल कुरान, लेकिन उसका हुक्म वो नहीं है जो कुरान का है, उसकी तफसील हम देखेंगे। इसी तरह से शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह फरमाते हैं, वल हदीसुल कुदसी कुल्लु मा रवाहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर रब्बिही अज्ज व जल, हदीस कुदसी वो हदीस है जिसे अल्लाह के रसूल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह अज्ज व जल से रिवायत किया है। रिवायत करना किसको कहते हैं? हदीस बयान करना। तो सहाबा किससे रिवायत करते थे? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। लेकिन कुछ बातें ऐसी हैं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से रिवायत की है कि अल्लाह ताला फरमाता है, लेकिन वो कुरान में नहीं है, तो ऐसी अहादीस को क्या कहते हैं? अहादीस कुदसिया कहते हैं। लिअन्नहु मनसूबुन इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीगन वलैस मिनल कुरान बिल इज्मा, कहते हैं कि वो अहादीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब हैं, आपके ज़िम्मे था कि उसे पहुँचाएँ और आपने पहुँचाया, और बिल इज्मा वो कुरान नहीं है। अहादीस कुदसिया कुरान है नहीं, अगरचि वो अल्लाह का फरमान है लेकिन वो कुरान में नहीं है। وَإِنَّ كُلَّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا قَدْ بَلَغَهُ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ بَلَّغَهُ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أُمَّتَهُ عَنِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ, یہ ساری کی ساری احادیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے لے کر سن کر اپنی امت کو پہنچائی ہیں۔ ایسی احادیث کو کیا کہتے ہیں؟ احادیث قدسیہ یا اور احادیث الہیہ، الہ سے ہیں۔ احادیث ربانیہ رب سے ہیں کہ رب والی حدیثیں، الہ والی حدیثیں، قدس پاکی کو کہتے ہیں۔ اللہ کے ناموں میں سے ایک نام کیا ہے؟ القدوس۔ اللہ کے ناموں میں سے ایک نام القدوس ہے۔ تو احادیث قدسیہ اللہ کی طرف نسبت کرنے کی وجہ سے اسے حدیث قدسی کہتے ہیں۔ احادیث قدسیہ میں اور قرآن میں کیا فرق ہے؟ کئی فروق علماء نے ذکر کیے ہیں، جن میں سے کچھ بات یہ ہے۔ نمبر ایک، قرآن معجزہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے بارے میں کہا ہے کہ ایک ایسا کلام ہے جو انسان پیش نہیں کر سکتا ہے، اور اس کے لیے اللہ نے چیلنج کیا کہ لے آؤ ایسا کلام اور سارے لوگوں کو جمع کر لو۔ لیکن احادیث قدسیہ کے بارے میں ایسا نہیں ہے، اگرچہ وہ بھی اللہ کی طرف سے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے صرف قرآن کے بارے میں اس طرح کا اعلان کیا ہے کہ اس جیسا کلام لے آؤ اور نہیں لا سکو گے، لیکن احادیث قدسیہ کے بارے میں ایسی بات نہیں ہے۔ اسی طرح سے قرآن کے جو جملے ہوتے ہیں یا باتیں اس میں ہوتی ہیں ان کو آیت کہا جاتا ہے، لیکن احادیث قدسیہ میں جو جملے ہوتے ہیں، جو سینٹنسز ہوتے ہیں، ان کو آیت کہا جا سکتا ہے؟ نہیں، اس کے لیے آیت کا لفظ استعمال نہیں ہوگا، لیکن قرآن کی باتیں آیتیں اس میں ہوں گی۔ اسی طرح سے قرآن کو بالمعنی روایت کرنا جائز نہیں، قرآن کی آیتیں جوں کہ توں لفظاً لفظاً ویسی ہی پڑھی جائیں گی، اس کو بدل کے نہیں کہہ سکتے۔ جیسے ہم آپس میں ایک دوسرے کی باتیں ہوتی ہیں، ہم تھوڑا سا لفظ ادھر ادھر ہو گیا، کوئی مسئلہ ہوتا ہے، ہاں کوئی کہے کہ جاؤ فلاں صاحب سے کہو کہ وہ وقت پر آئیں، اب آگے کہے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ٹائم پہ آنا ہے، تو جملہ بدل گیا کہ نہیں بدل گیا؟ لیکن بات بدلی، تو اس کو کہتے ہیں روایت بالمعنی، کہ اصل بات بتا دی چاہے لفظ بدل گیا، کہ انہوں نے کہا تھا ٹائم پہ آنا ہے، لیکن یہ جا کے نقل کیسا کر رہا ہے؟ وقت پہ آنے کو کہہ رہے ہیں، تو وقت اور ٹائم لفظ بدل گیا، باللفظ اس کو روایت نہیں کیا، لیکن بالمعنی، لیکن بات وہی ہے۔ قرآن کو ایسا کر سکتے؟ قل هو الله واحد کہہ سکتے؟ نہیں، قل هو الله احد ہی کہنا پڑے گا، وہی پڑھنا پڑے گا۔ تو قرآن کی روایت بالمعنی جائز نہیں ہے، لیکن احادیث قدسیہ کو بالمعنی روایت کیا گیا ہے۔ قرآن کی بات بالمعنی روایت نہیں کر سکتے، لیکن احادیث قدسیہ کو
بالمعنی روایت راویوں نے کیا ہے۔ اسی طرح سے قرآن متواتر ہے، متواتر اس کو کہتے ہیں کہ ہر زمانے میں اتنے لوگ رہیں اس کو روایت کرنے والے، پڑھنے والے، کہ ان کا جھوٹ پر جمع ہونا عادتاً ممکن نہیں ہے۔ لیکن احادیث قدسیہ میں بعض متواتر ہیں، بعض مشہور ہیں، بعض غریب بھی ہیں، تو ضروری نہیں کہ ساری کی ساری احادیث قدسیہ متواتر ہوں سند کے اعتبار سے، روات کے اعتبار سے۔ اسی طرح سے قرآن میں صحیح ضعیف ہیں، یہ آیت ضعیف ہے، ایسا ہے قرآن میں؟ نہیں ہے۔ قرآن کی ساری آیتیں کیسی ہیں؟ معتبر ہیں، لیکن اور وہ متواتر کا مطلب اپنے آپ معتبر ہو گیا، لیکن احادیث قدسیہ میں کیا ہیں؟ صحیح حدیثیں بھی ہیں اور ضعیف بھی ہیں، کیونکہ راوی ایسے ہیں نقل کرنے والے جو یا تو تقویٰ میں خراب تھے یا تو یادداشت میں، تو ایسے راویوں کی حدیث لی جاتی ہے؟ نہیں، اور ان کو کیا کہتے ہیں؟ یہ حدیث ضعیف ہے۔ اسی طرح سے قرآن نماز میں تلاوت کیا جاتا ہے، کوئی آدمی کہے کہ چلو ایک حدیث قدسی مل گئی، یہ بھی تو اللہ کا کلام ہے، تو نماز میں پڑھ رہا ہے، ہاں من عادا لی ولیا فقد عادنتہ بالحرب، چلے گا؟ نہیں، حدیث قدسی کی نماز میں تلاوت کر سکتے؟ نہیں، لیکن نماز میں کیا تلاوت کیا جائے گا؟ قرآن۔ یہ فرق ہے دونوں میں، مطلب یہ بھی تو اللہ کا کلام، وہ بھی تو اللہ کا کلام، نہیں، ہم کو کیا کہا گیا ہے؟ نماز میں کیا پڑھنا ہے؟ قرآن پڑھنا ہے۔ تو حدیث قدسی کی کیٹیگرائزیشن جب ہوگا، اس کو آپ قرآن میں رکھیں گے یا سنت میں؟ سنت میں، اس کو قرآن میں اس کیٹیگری میں نہیں رکھا جائے گا۔ تو نماز میں قرآن پڑھنا ہے کہ سنت پڑھنا ہے؟ قرآن پڑھنا ہے، تو تلاوت کے طور پر قرآن پڑھا جائے گا۔ باقی دعائیں جو ہیں وہ حدیث میں آئی ہیں، وہ سنت کی پڑھی جا سکتی ہیں، لیکن تلاوت کس کی جائے گی قیام کی حالت میں؟ قرآن کی۔ اور اسی طرح سے قرآن کے ہر حرف پر 10 نیکیوں کا وعدہ ہے۔ حدیث قدسی میں ایسا ہے کہ ہر حرف پر 10 نیکیوں کا ثواب ملے گا؟ نہیں ہے، ہر حرف پر ہاں ایک نیکی ہے اور اس کا ثواب 10 گنا ہے، نہیں ہے اس طرح سے، لیکن قرآن کے لیے ایسا ہے، حدیث قدسی میں ایسا نہیں ہے۔ اور قرآن کے چھونے کے لیے، مصحف کے چھونے کے لیے راجح قول کے مطابق وضو لازم ہے، لیکن حدیث قدسی کے لیے ایسا ہے؟ نہیں ہے۔ اگر اس کو چھوئے آدمی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن راجح قول کے مطابق اس میں اختلاف ہے علماء کا، لیکن زیادہ مضبوط بات جو لگتی ہے دلیل کے اعتبار سے وہ یہ کہ قرآن کو، مصحف کو چھونے کے لیے وضو ضروری ہے۔ تو یہ کچھ فرق علماء نے ذکر کیے، اس کے علاوہ بھی اس کو اور بھی فرق ذکر کیے جا سکتے ہیں۔ تو یہ حدیث قدسی میں اور قرآن میں فرق ہے۔ آئیے اب شروع کرتے ہیں، وہ کون سی احادیث ہیں جو احادیث قدسیہ ہیں۔ اس میں دو طرح کی حدیثیں ہیں، ایک وہ حدیثیں ہوتی ہیں جن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود کہیں یا صحابی کہیں کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اور صرف بات اتنی ہو، ایک طرح کی احادیث وہ ہوتی ہیں، یا جس میں صحابی کہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے روایت کی اور بس ایک بات ہو اور اللہ کا فرمان ہے، اس طرح سے بات ہو، ایک قسم وہ ہے۔ دوسری قسم وہ ہے جس میں کوئی واقعہ، کوئی بات، جنت جہنم کا معاملہ، قیامت کے دن کا معاملہ، یا ماضی میں کسی انسان کے ساتھ کوئی معاملہ ہو اور جس میں کہیں نہ کہیں یہ بات ہو کہ اللہ نے پھر فرمایا، اللہ نے یوں کہا یا اللہ یوں فرمائے گا، تو اس طرح کی دونوں طرح کی حدیثیں حدیث قدسی میں آتی ہیں، اور علماء نے اس میں اس کو جمع کیا ہے۔ ایک حدیثیں تو وہ ہیں کہ جس میں صرف اللہ کی بات ہو، کسی اور کی بات نہیں، ایک تو وہ قسم کی حدیثیں ہیں کہ آپ فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے من عادا لی ولیا فقد عادنتہ بالحرب، یا اور بھی حدیثیں اس طرح کی ہیں جس میں صرف اللہ کی بات ہو اور آپ فرمائیں کہ اللہ نے فرمایا۔ دوسری وہ حدیثیں ہیں جس میں آپ کہیں کہ قیامت کے دن ایسا ہوگا، بندہ یوں کہے گا، اللہ یوں فرمائے گا، اس میں بات بندے کی بھی آ رہی ہے اور اللہ کی بھی آ رہی، تو اس کو بھی علماء نے حدیث قدسی میں جمع کیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس میں کس کی بات ہے؟ اللہ کی بات ہے۔ تو یہ دونوں قسم کی احادیث آج کے اس پورے اجتماع میں صبح سے لے کے شام تک ہم انشاءاللہ دیکھیں گے، اور لگاتار بیٹھنے کی عادت ہم کو ہے،
नहीं है। हाँ, क्रिकेट के अलावा तो नहीं है। इतना लंबा बैठना थोड़ा बहुत सारे लोगों के लिए मुश्किल होता है, लेकिन दीनी मजालिस में अगर इंसान मुजाहदे के साथ बैठे तो हिदायत के दरवाज़े खुलते हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में फ़रमाता है, वल्लदीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाह लमअल मुहसिनीन। वल्लदीना जाहदू फीना, जो हमारी खातिर हमारी राह में मुजाहदा करें, अल्लाह के काज में स्ट्रगल करें, तकलीफ़ उठाएं, स्ट्रगल करें, मुजाहदा करें, स्ट्राइव करें। वल्लदीना जाहदू फीना, क्या होगा जो मुजाहदा करेगा? मुजाहदा किसको बोलते हैं? अल्लाह की खातिर थोड़ी तकलीफ़ उठाना, थोड़ा मेहनत करना, कोशिश करना। क्या वादा है उसके लिए? लनहदियन्नहुम सुबुलना, हम अपनी राहों की रहनुमाई उसको अता करेंगे, हम अपनी राहों में उसे रहनुमाई अता करेंगे। व इन्नल्लाह लमअल मुहसिनीन, और याद रखो अल्लाह ताला नेकी करने वालों के साथ है। तो जब एक आदमी खैर के लिए मुजाहदा करता है तो उसे हिदायत भी मिलती है और अल्लाह की मईयत भी नसीब होती है, अल्लाह उसके साथ हो जाता है। जब आदमी अल्लाह की खातिर तकलीफ़ उठा के कोई भला काम करता है तो उस पर क्या होता है? अल्लाह की तरफ से हिदायत भी उसको मिलती है और अल्लाह की तरफ से अल्लाह का साथ उसको नसीब होता है। तो कौन नहीं चाहता ये कि इंसान को अल्लाह की तरफ से हिदायत मिले? तो हिदायत बकद्र मशक्क़त, हिदायत बकद्र मशक्क़त, जितनी खैर के लिए आदमी मेहनत और मशक्क़त करता है उसी के बकद्र इंसान को अल्लाह की तरफ से हिदायत मिलती है। तो आराम तलबी अक्सर इंसान के लिए हिदायत से महरूमी का ज़रिया बनती है। आराम, हाँ, कोई मुजाहदा नहीं, कुछ नहीं, इजी इजी, तो उसमें हिदायत भी उतनी मिलती है आदमी को। सो के लेट गया, हाँ कुछ तो सुन रहा, दर्द सुन रहा है, ठीक है, वो भी अच्छा है, लेकिन उससे बेहतर यह है कि एक आदमी दीनी मजलिस में बैठे और थोड़ी तकलीफ़ उठा के दीन की बात को सुने। इंसान का डेडिकेशन उसके लिए स्टेबिलिटी का ज़रिया बनता है। एक इंसान जितना ज़्यादा डेडिकेटेड किसी चीज़ में हो उसके राज उस पर खुलते हैं। आप देखिए, चाहे वो सुनार हो, चाहे वो कोई साइंटिस्ट हो, चाहे कोई आदमी किसी मैदान का एक्सपर्ट हो, क्योंकि उसका डेडिकेशन और तकलीफ़ उठा के वो करता है, मेहनत करता है उस रास्ते में, अल्लाह ताला की तौफीक होती है, अल्लाह उस मैदान को उसके लिए खोल देता है। तो दीनी मजालिस में आज धीरे धीरे ये माहौल ख़त्म होता जा रहा है और लोग बाद में सुन लेंगे ना, डाउनलोड कर लेंगे, डाउनलोड कर ले में इसका दिमाग डाउनलोड हो जा रहा है। आदमी अटेंड नहीं करता है दीनी इज्तिमात को ये सोच के कि इतना एक साथ बैठ के इतना सुना, थोड़ा थोड़ा सुनेंगे ना, बाद में डाउनलोड करेंगे, यूट्यूब पे कब अपलोड होने वाला है, अच्छा जब होगा तब देखेंगे। हुआ, होने के बाद भी आदमी चला जाता है वक्त और आदमी नहीं सुन पाता है। जो गर्मा गर्म हो गया हो गया, बाद में होता जो टल गया वो ख़त्म, टल गया वो, और आदमी ज़िंदगी भर टालता रहता है। और शैतान यही करता है, यईदुहुम व युमन्नीहिम वमा यईदुहुम शैतानु इल्ला गुरूरा। यईदुहुम, शैतान वादे करता है, व युमन्नीहिम तमन्नाएं दिलाता है, वमा यईदुहुम शैतानु इल्ला गुरूरा, और शैतान के वादे सिवाय धोखे के और कुछ भी नहीं है। यईदुहुम, वादे करता है, अरे अभी ज़िंदगी बाकी है, इतना जल्दी तू करेगा दीन पे अमल, इतना जल्दी इल्म हासिल करेगा, एकदम हब से करता गया, थोड़ा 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 करने का, एक साथ एक दिन में इतना नहीं सीखने का, थोड़ा थोड़ा सीखने का। तो इस तरह से आदमी को वादा करता, टाइम है आगे, तमन्नाएं दिलाता है, अल्लाह गफूर रहीम है, गलती भी होगी तो माफ़ करता अल्लाह ताला। तो आज गुनाह कर लें, कल तौबा कर लेना, यहाँ भी एंजॉय, वहाँ की भी मगफिरत। शैतान ही बोलता, अरे नेक लोग पागल ही हैं सब, तकवा तकवा तकवा, गुनाहों से बचो, यहाँ भी एंजॉय करो और तौबा करके वहाँ भी एंजॉय करो, डबल। और बाज़ औक़ात आदमी गुनाह करते करते मर जाता है,
गुनाह करते करते मर जाता, या तौबा की तौफीक नसीब नहीं होती, या तौबा कर लेता है लेकिन दिल अपनी असल हालत पे वापस आ नहीं पाता। भाई ग्लास फोड़ा ना, सॉरी बोल दिया, माफ़ कर दिया, लेकिन ग्लास तो फोड़ गया ना, वापस से जुड़ेगा वो नहीं। बाज़ औक़ात इंसान गुनाह पे गुनाह करता रहता है, ठीक है अल्लाह माफ़ कर दिया, पर तेरा दिल वैसा रहा नहीं जैसा अल्लाह से ताल्लुक़ था, वो क्या करेगा, वो कहाँ से लाएगा। तो गुनाहों की नहुसत ये होती है कि उसका सबसे बड़ा पहला हमला नामे आमाल में तो होता है लेकिन आपके दिल पर भी होता है। तो एक इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है कि जहाँ वो अपने नामे आमाल की पाकी का ख्याल करे, वहीं अपने दिल की सफाई का भी ख्याल करे, अपने दिल को भी बचाए, ये बहुत ज़रूरी है। तो सुस्ती की वजह से बाज़ वक़ात इंसान दीनी मजालिस में नहीं आता, फिर गुनाहों में पड़ा रहता है, सुस्ती करता रहता है, टालता रहता है और नेकियां छोड़ता रहता है, यहाँ तक कि ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है। तो आज इस दौर में इंसान का ध्यान देने का, फोकस करने का, दीनी मजालिस में बैठने का मिजाज कम होता चला जा रहा है और हमको उसको तोड़ना चाहिए। ये जो बिगड़ता हुआ ट्रेंड है उसको तोड़ना चाहिए। क़यामत तक दीनी मजालिस की अहमियत बाकी रहेगी। दीनी मजालिस की एक हदीस आज हम देखेंगे इंशाअल्लाह, और वो हदीस कुदसी है इंशाअल्लाह, उसको भी हम देखेंगे, उसके ऊपर ही हम बाकी गुफ्तगू करेंगे। तो ये जो हदीसें हैं कुल मिला के आज अगर अल्लाह ने वक्त में बरकत रखी और हमारे लिए आसानी रही तो इंशाअल्लाह हम 61 हदीसें देखेंगे। हाँ, और अगर नहीं रहा तो आपको नोट्स तो मिले हुए हैं, आप घर पे जाके उसको पढ़ सकते हैं। कोशिश करेंगे हम लोग इंशाअल्लाह कि ये हदीसें मुकम्मल हों, और इन अहादीस में अकीदा और इसी तरह से तज़किया नफ्स, दुनिया और आखरत के अतबार से इबादत अखलाक से मुतालिक बहुत सारी बातें हैं। हर हदीस जब हम सुने अपने दिल का जायज़ा लें और ये सोचें कि मैं इस पर कितना हूँ, ये चीज़ मेरी ज़िंदगी में कितनी है। देखिए दीनी मजालिस में मनफ़ात की शर्त ये है कि इंसान के दिल में एहतसाब हो, याद रखेंगे मेरी बात। दीनी मजालिस में फ़ायदा उठाने की शर्त ये है, कंडीशन ये है कि आदमी के दिल में एहतसाब हो, वो अपना हिसाब ले, यहाँ से सुना यहाँ से निकल गया ऐसा नहीं होना चाहिए, खाली सुनने एंजॉय करने के लिए नहीं सुनना चाहिए। हर हर बात पे आदमी आईना देखे, मैं कहाँ हूँ अभी, मैं कहाँ हूँ अभी। आदमी जब होटल पे भी बैठा रहता तो गल्ला देखते रहता कितना हुआ, हाँ फेरी वाला भी देखता रहता है, हिसाब लेता रहता हुआ, कितना हुआ धंधा, कितना हुआ पैसा जमा, आज का दिन मेरा प्रॉफिट वाला है कि लॉस वाला है। तो एहतसाब करना इंसान के लिए मुजाहदा भी आसान करता है और इस्लाह का कमी कोताही की भरपाई का ज़रिया बनता है। जो आदमी एहतसाब नहीं करता है बेफिक्र पड़ा रहता है और वक्त ज़ाया हो जाता है और फिर भरपाई का मौका नहीं रहता है। तो इस्लाह अगर हम चाहते हैं तो इस्लाह की पहली सीढ़ी एहतसाब है, और दीनी मजालिस में इसका मौका होता है कि एकदम लोहा गर्म है, अब हथौड़ा उस पर मारना है बस। तो आदमी दीनी बात जब सुने अपना जायज़ा ले, जब भी कोई हदीस सुने हाँ ये हदीस उस पर फिट होती, हाँ ये हदीस में मैं इस हदीस की कसौटी पर कितना खरा उतरता हूँ, ये अगर आदमी सोचे भाई दूसरे बेहतर बने ना बने मेरा क्या, कामयाबी मेरे बेहतर बनने में है, दूसरों को मैं गलत साबित कर दूँ। देखो ये हदीस में जो बात आई ना, हाँ ये उसके अंदर ही बुराई है, ठीक है आपने उसको ब्लेम किया, आपकी निगाह में वो गलत साबित हो गया, आपका फ़ायदा क्या हुआ। उसकी बजाय अगर आप अपना जायज़ा लें, कहीं मेरे अंदर तो ये बुराई नहीं, अरे हाँ बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन है, तो अब क्या हुआ आप उससे निकल के अच्छे इंसान बनने की तरफ कदम उठाओगे तो उसमें फ़ायदा आपका है। तो एहतसाब में हमारा फ़ायदा होता है और हम बेहतर इंसान बनते हैं, लेकिन अक्सर होता ये है मैं तो नेक हूँ फिर भी आया दर्स में सुनने के लिए, हाँ ये सारी चीज़ें मेरे लिए तो नहीं है। बद अखलाकी पे अगर कोई दर्स हो हम आते मतलब मेरे अखलाक तो अच्छे फिर भी सुन रहा हूँ मालूमात के लिए। आदमी को हमेशा देखना चाहिए कि मैं वैसा नहीं हूँ जैसा होना चाहिए। तक़वा ठीक है मैं बहुत सारे गुनाहों से बचता हूँ,
उतना नहीं बच पाता जितना बचना चाहिए। बहुत सारी फजूलियात फिर भी हैं मेरी ज़िंदगी में। ज़ुबान की हिफाजत, कभी कभी मेरी ज़ुबान फिसलती भी है, बहुत एहतियात करता हूँ, लेकिन है। अगर ये मेंटालिटी इंसान की हो तो वो कभी रुकेगा नहीं बेहतर बनने से। हम इतने अच्छे कभी नहीं बनेंगे कि अब इससे अच्छा नहीं बन सकता है ऐसा। हाँ, बोले इससे अच्छा मैं बन ही नहीं सकता, ऐसा हो सकता नहीं, हमेशा वो दरवाज़ा खुला हुआ है। तो दीनी मजालिस में जब हम बैठें तो सिर्फ मालूमात के लिए ना बैठें, बल्कि अपने ईमान की तरक्की और अपने एहतसाब के लिए बैठें, फिर कभी बोर नहीं होगा आदमी और कभी ज़ाय नहीं होगी मजलिस। आदमी सोचे कि मैं किधर हूँ, मैं किधर हूँ, मैं किधर हूँ, जब ऐसा सोचेगा तो हमेशा उसके लिए दीनी मजालिस, एक ही बयान को 10 बार सुनेगा तो भी फ़ायदा होगा। हमको फ़ायदा क्यों नहीं होता, तो सब सुने हुए हैं, ये सुने हुए हैं, लेकिन तू बने हुआ नहीं है। सही, सुना लेकिन बना नहीं ना। फ़ायदा सुनने में है, सुनना किस लिए, बनने के लिए है, तो बन रहा ही नहीं ना, सुन रहा लेकिन बन रहा, तो बन के जाना है। तो सुनना बनने के लिए होना चाहिए, खाली सुनने के लिए नहीं। जो सुना वो बना तो कामयाब हुआ, नहीं आखिरत में नुकसान होगा। खाली सुनना फ़ायदा नहीं देता है जब तक के उस सुनने का फ़ायदा ना उठाया जाए। अल्लाह ताला इसकी हमको तौफीक अता फरमाए। तो आज के इस प्रोग्राम में, इज्तिमा में, तरबियती कोर्स में हम वो अहादीस देखेंगे जिनको क्या कहते हैं, अहादीस कुदसिया। अहादीस कुदसिया कौन सी हदीसें हैं जिनमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएं कि अल्लाह ताला ने यूँ फरमाया, और वो कुरान नहीं है, वो हदीस है, वो सुन्नत के ज़ुमरे में आता है, कुरान के कैटेगरी में नहीं। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली हदीस है, अल्लाह को किसने पैदा किया। इस दौर का बहुत बड़ा फितना है ना, एक्स मुस्लिम। हाँ, अनस इब्न मालिक रदियल्लाहु अन्हु अर रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال قال الله عز وجل ان امتك لا يزالون يقولون ما كذا ما كذا حتى يقولوا هذا الله خلق الخلق فمن خلق الله رواه مسلم। इमाम मुस्लिम ने हदीस रिवायत की है। अनस इब्न मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, और वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने फरमाया, ए नबी, आपकी उम्मत हमेशा ये कहती रहेगी, इन उम्मतक ला यज़ालून यकुलून, कहते रहेंगे मा कदा, ये कैसे, ये कैसे, ये क्या हैं, ये क्या हैं, यहाँ तक के हत्ता यकुलू हादल्लाह खलकल खल्क, ये तो अल्लाह है जिसने मखलूक़ात को पैदा किया। फ़मन खलक अल्लाह, जब अल्लाह ने सारी चीज़ों को पैदा किया तो अल्लाह को किसने पैदा किया। जब हर चीज़ का कोई पैदा करने वाला है तो अल्लाह का पैदा करने वाला कौन है। अब बहुत सारे लोग जो एथियस्ट होते हैं, नास्तिक जिसको बोलते हैं, जो मुल्हिद होते हैं, जो किसी गॉड को नहीं मानते हैं, खालिक को नहीं मानते हैं, वो क्या बोलते हैं, तुम बोलते ना हर चीज़ को कोई पैदा करने वाला है, हाँ फिर अल्लाह को ये कानून अल्लाह पे क्यों लागू नहीं होता, अल्लाह को भी कोई पैदा करने वाला बोलो फिर। अगर तुम ये बोलते हो कि हर चीज़ को कोई पैदा करने वाला है तो फिर अल्लाह को कौन पैदा करने वाला है, तो वहाँ कानून क्यों तोड़ देते हो, वहाँ भी ये पूछो। बोलने में ग्रामर के हिसाब से ठीक है, लेकिन सही जुमला नहीं है। क्यों? इसलिए कि ये जो कानून है ये मखलूक के लिए है। अल्लाह मखलूक है, हम बोलते हैं हर चीज़ जो पैदा हुई है उसका पैदा करने वाला होता है। अल्लाह पैदा हुआ, लम यलिद वलम यूलद, अल्लाह ताला कौन है, वल अव्वलु वल आखिर, वो पहला है और आखिरी है, कोई नहीं था वो था, कुछ नहीं रहेगा वो रहेगा, तो वह हमेशा से हैं, वो पैदा नहीं हुआ। तो पैदा होने वाली चीज़ के लिए कानून है कि पैदा होने वाली चीज़ का कोई पैदा करने वाला है, जो पैदा ही नहीं हुआ उसके लिए कानून लागू होगा, उसके लिए कानून
नहीं, वह हमेशा से है। तो इस लॉजिक से वो बाहर है कि हर चीज़ का कोई पैदा करने वाला है, तो फिर अल्लाह का पैदा करने वाला कौन? तो अल्लाह ताला नऊज़ बिल्लाह मखलूक नहीं है, ये कायदा मखलूक के लिए है, क्रिएशन के लिए, क्रिएटर के लिए नहीं है, क्योंकि अल्लाह का कोई खालिक नहीं है, वो ख़ुद तमाम चीज़ों का खालिक है। एक रिवायत, अब अगर किसी, यानी इस हदीस में बताया गया कि लोग ये कहते रहेंगे, बाज़ रिवायत में आया कि शैतान आके इंसान के दिल में वसवसा डालता है कि ये किसने पैदा किया पहाड़ को? अल्लाह ने। आसमान को? अल्लाह ने। ज़मीन को? अल्लाह ने। दरिया? अल्लाह। फिर अल्लाह को किसने पैदा किया? तो घबरा जाता आदमी कि उसके दिल में अचानक ये ख्याल आता है कि अल्लाह कहाँ से आया, अल्लाह को किसने पैदा किया। बाज़ जाहिल लोगों ने कहा खुदा खुद आया, किसी ने लाया नहीं, बेवकूफ़ वो हमेशा से था। खुद आया मतलब नहीं था और आया, खुद से आया, क्यों आया? ऐसा इस्लाम में नहीं है, अल्लाह ताला हमेशा से है, वो नहीं था और आया ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला क्या है? वल अव्वल, वो पहला है, वो हमेशा से है, कुछ नहीं था तो वो था। तो अल्लाह के बारे में हमारा अकीदा ये है कि वो हमेशा से है, ऐसा कभी नहीं था कि अल्लाह नहीं था, ऐसा कभी था नहीं, अल्लाह हमेशा से है और हमेशा रहेगा, अल्लाह के लिए फना नहीं है, अल्लाह हमेशा रहेगा। तो ये मखलूक के लिए है कि वो नहीं थी और पैदा हुई और नहीं रहेगी, लेकिन अल्लाह के लिए कानून नहीं है, अल्लाह हमेशा से है। इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है और हदीस नंबर 136। एक रिवायत में है, अब सवाल ये है कि अगर किसी के दिल में ऐसा ख्याल आए अल्लाह को किसने पैदा किया, वो क्या करे? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, एक रिवायत में, सही मुस्लिम ही की रिवायत है लेकिन वो हदीस कुदसी नहीं है, उसमें क्या फरमाया? फमन वजद मिन दालिका शैअन फलयकुल आमनतु बिल्लाह। किसी के दिल में इस तरह का ख्याल आ जाए, वसवसा आ जाए, वो साफ कह दे मैं तो अल्लाह पे ईमान रखता हूँ, वो अपने अकीदे की क्या करें? तजदीद करें, मैं अल्लाह को मानता। इसमें एक बहुत मोटा जवाब ये है कि दिल में शैतान कैसा मानता तू, ऐसा बगैर दलील के मानता? हाँ मैं मानता, मुझे किसी दलील की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से जब आदमी ज़िद्दी जवाब दे तो वसवसा ख़त्म हो जाता है, क्यों? इसलिए कि शैतान के साथ आप अकली बहस करोगे तो वो आपको घसीट के दलदल में ले जाएगा। मैं इसलिए मानता क्योंकि ऐसा, पर अच्छा ऐसा तो फिर ऐसा कैसा? तो हाँ फिर दूसरा जवाब निकालेगा। शैतान के साथ बहस करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो जन्नत से यहाँ लाया हमको, हाँ जन्नत से यहाँ लाया, जो फल अल्लाह ने कहा मत खा, उसके करीब मत जाओ पेड़ के, उसने कैसा किया? धोखा देके फदल्लाहुमा बिगुरूर, धोखे से उनको क्या कर दिया? गलत रहनुमाई उसकी, उनकी आदम अलैहिस्सलाम की, हज़रत हव्वा की गलत रहनुमाई की, खाओ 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 उनकी खिला दिया उनको। तो शैतान ऐसा है, उसके साथ बहस करने का, अल्लाह ताला ने कहा शैतान से तुम बहस करो, कहीं बताया शैतान के बारे में क्या कहा? कुरान पढ़ते वक्त में क्या कहा? फ़ाइदा क़रअतल क़ुरआन फ़स्तईद बिल्लाह मिनश शैतान रजीम, जब तू कुरान पढ़े तो शैतान मरदूद मरजीम, मरजूम जिसको कहते हैं, जिसको रजम किया जाता है, तो शैतान रजीम से अल्लाह की पनाह मांग, ये नहीं कहा उससे लड़, कहा कहीं पे हमको लड़ने के लिए, अब देखिए अल्लाह की पनाह मांग, क्यों? अल्लाह तुझको उससे बचा सकता है, तेरे बस की बात नहीं है। अच्छा पढ़ रहा क्या? कुरान हिदायत की किताब है, लेकिन हिदायत की किताब पढ़ने से पहले क्या बोल? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मतलब कुरान अल्लाह का कलाम पढ़ने के पहले शैतान का नाम लेने का, क्यों? इसलिए कि यही वो कुरान है जो हिदायत की किताब है, लेकिन इसका गलत फहम अगर तेरे दिमाग में डाल दिया तो तू कुरान पे रह के भी कुरान पे नहीं रहेगा, और ये समझता रहेगा कि मैं कुरान के हिसाब से चल रहा हूँ, तो वो क्या करेगा? अल्फाज तो कुरान के होंगे लेकिन दिल में वसवसा और फहम, या तो कुरान के बारे में शक में डाल देगा या कुरान के मानी के बारे में गलत रहनुमाई कर देगा। तो सीधे सीधे क्या बोलो?
अल्लाह शैतान से बचा मुझको। तो अल्लाह की पनाह मांगना, उससे लड़ना नहीं है। तो आसान और मोटा तरीका ये है कि शैतान कैसे मानता तू अल्लाह को, बोले मैं मानता। क्या करना है, मैं मानता हूँ, क्योंकि इसको मालूम है अल्लाह है, लेकिन वह वसवसा आ रहा है, वो शक नहीं है। वो क्या है, दिल में अचानक ख्याल आ रहा है। उस ख्याल को हटाने के लिए इंसान कैसा जवाब दे, एकदम ज़िद्दी जवाब दे, मैं मानता, जो भी हो मैं मानता, मेरा अल्लाह है, बस ख़त्म, मुझको मानना है भाई, मेरी मर्ज़ी, मैं मानूँ नहीं मानूँ मैं मानता। ऐसा अगर करेगा, आमंतु बिल्लाह, हदीस में क्या है, फमन वजद मिन ज़ालिका शैअन फलयकुल आमंतु बिल्लाह, जिसके दिल में इस तरह का कोई ख्याल आए वो साफ कह दे मैं तो अल्लाह पे ईमान रखता हूँ, मैं मानता अल्लाह को, बस मेरी मर्ज़ी। इस तरह से अगर कहेगा, वसवसा क्या होगा, चला जाएगा, ज़िद्दी जवाब बोलते इसको, मेरे को मानना है। इसलिए देखिए अच्छे अच्छे बहस करने वाले भी हार जाते हैं इसमें। हाँ, आप समझा रहे किसी को, ऐसा नहीं रहता, ये अकीदा नहीं है सही, बोले हमको करने का है बस, हमारे बाप दादा करते आए ना, आपकी सारी दलीलें फेल हो जाती वहाँ पे। अरे नहीं, ऐसे मेरे को करना है ना भाई, तुमको क्या तकलीफ़ है। तो अब ऐसा जब आदमी करता, आप बताए इसको कैसे समझाएंगे। तो शैतान के मुकाबले में आदमी क्या करे, मैं मानता हूँ, खलास। और एक रिवायत में है, अबू दाऊद की रिवायत में है कि फ़ैदा क़ालू ज़ालिका, जब लोग ऐसा कहें, अल्लाह को किसने पैदा किया, फ़क़ूलू अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफ्वन अहद। पहला काम क्या करें, वो कहे अल्लाहु अहद, अल्लाह अहद है। अल्लाह पर वो कानून लागू नहीं होता है जो मखलूक पर, अल्लाह यकता है, यूनिक है। अहद का मतलब सिर्फ एक नहीं होता है, ऐसा एक जिसका दूसरा ना हो, दोनों में फ़र्क होता है ना। आप कितने हैं, एक, लेकिन एक इंसान दूसरा इंसान भी है, दूसरा अल्लाह नहीं है। तो वो अहद जो है, वो अहद ये है कि लैस कमिथ्लिही शै, उस जैसा कोई नहीं, कुछ नहीं। तो कुल हुवल्लाहु अहद, कुल हुवल्लाहु वाहिद नहीं कहा अल्लाह ने, वाहिद तो है ही अल्लाह, एक है, दो नहीं। लेकिन अहद में दूसरे की भी नफी, अल्लाह जैसा कोई है ही नहीं, वो यूनिक है। तो जो कानून तुम बना रहे हो कि जब हर चीज़ को किसी ने पैदा किया तो अल्लाह को किसने, वो अलग है, ये चीज़ें अलग हैं, वो अलग है। कुल हुवल्लाहु अहद, तो कहा कि कहो अल्लाहु अहद अल्लाहु समद, अल्लाह असमद है, वो किसी का मोहताज नहीं, सब उसके मोहताज है, वजूद में भी, अपने वजूद में वो किसी का मोहताज है कि पैदा करने से पैदा होता, मखलूक है ऐसी, अपने वजूद में वो मोहताज है किसी की, अपने वजूद की बका में वो रिस्क की मोहताज है अल्लाह की, लेकिन अल्लाह किसी का मोहताज नहीं अपने वजूद में या वजूद की बका में, बल्कि वो सारों के वजूद को बाकी रखे हुए हैं। फिर लम यलिद वलम यूलद, ना उससे कोई पैदा होता है, ना वो किसी से पैदा हुआ, ना उसके कोई औलाद होती है, ना वो किसी की औलाद है। वलम यकुल लहू कुफ्वन अहद, और उसकी बराबरी का कोई भी नहीं, उसकी बराबरी का कोई नहीं, उसकी टक्कर का, उसकी जैसा, उसका मफील वहीर, उसका कुफु कोई नहीं है, उसकी बराबरी का कोई नहीं है। फिर कहा ثم ليطفل عن يساره ثلاثا, जब इस तरह का ख्याल आए, इस तरह से अपनी बाईं तरफ थुतकार दे, और وليستعذ من الشيطان, और अल्लाह की पनाह मांग ले शैतान के मुकाबले में, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم। एक तो ये आयत पढ़े जिससे उसके ईमान की तजदीद हो और उसके लिए कुरानी दलील उसको मिल जाए, दो उसमें क्या करें, थुतकार दें, और तीन मर्तबा, और तीन शैतान के मुकाबले में क्या करें, अल्लाह की पनाह मांग लें। ये तीन काम करें। इमाम अबू दाऊद ने इसको रिवायत किया है हदीस नंबर 4722 पर, और ये हदीस हसन दर्जे की है। तो ये पहली हदीस है जिसमें अल्लाह ताला खुद फरमाता है, नबी आपकी उम्मत ये बोलती रहेगी, ये कैसा वो कैसा, होते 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 ये सवाल भी पूछने लगेंगे कि जब सबको अल्लाह ने पैदा किया तो फिर अल्लाह को किसने पैदा किया। और क्या इसकी दलील हमारे ज़माने में हम नहीं देख रहे,
हाँ देखिए, यानी आज बल्कि आज से पहले एक ज़माने में बहुत ज़्यादा एथीज़म फैला, जब मशीनी दौर आया, साइंस की तरक्की हुई, डार्विन ने भी आगे कुछ हाँ और न्यूटन ने भी कुछ बोल दिया, तो साइंस की जब तरक्की हुई तो उसके बाद लोगों ने बोले गॉड वॉड कुछ नहीं रहता, सब अपने आप बन गया और सब अपने आप चल रहा, ये क्या है, सब ब्लाइंड फोर्सेस ऑफ नेचर है, ये कुदरत का कानून है, और इंसान पहले बंदर था फिर इंसान बना, गॉड ने नहीं बनाया उसको, बंदर से बना इंसान, बैक्टीरिया से होते होते इंसान बन गया। तो पब्लिक भी क्या की, वो पूरी थियोरी ले ली और खुश हो गई, चलो अब कुछ हलाल हराम की टेंशन नहीं है। आप देखेंगे अक्सर आपको मिलेगा दीन को छोड़ने में कहीं ना कहीं ख्वाहिशात का दखल होता है, जब कोई पूछने वाला ही नहीं तो फिर हलाल हराम सही गलत और चोरी जिना शराब कुछ नहीं, जो दिस इज माय लाइफ, फिर जो जी में आए करो। तो बल युरीदुल इंसानु लियफजुरा अमामा यसअलु अय्याना यौमुल क़ियामा, बल्कि इंसान चाहता है कि गुनाह पर गुनाह आगे भेजता रहे, पूछता है कब है क़यामत का दिन। तो क़यामत का इनकार अक्सर इंसान की ज़िंदगी में इसका नतीजा होता है कि वो ख्वाहिशात का इतना ग़ुलाम हो जाता है कि फिर उसको छोड़ नहीं सकता है, इसलिए सही अकीदे को छोड़ देता है। बाज़ औक़ात ख्वाहिशात का ग़लबा इंसान पर इतना ज़्यादा हो जाता है कि वह हक़ का इनकार करता है, और ऐसा मोटी मोटी चीज़ों में भी होता है कि जो दिल नहीं चाहता है आदमी उसका इनकार करता है। जैसे अभी किसी से किसी मुलाकात आपकी हुई हो, या किसी करीबी रिश्तेदार का अभी ऑपरेशन हुआ हो और डॉक्टर आके बोले या कोई आके बोले वो नहीं रहे, आदमी क्या होता है, झूठ बोल रहा, तो गलत है नहीं। इमोशंस इतने ज़्यादा होते हैं इंसान के, चाहत इतनी ज़्यादा होती है उसके बाकी रहने की कि वो खबर आदमी मानता नहीं है। आप देखिए कितनी बेटियाँ आती हैं जनाजे में, हो ही नहीं सकता मेरे अब्बा मर गए, होता ना ऐसा, नहीं हो सकता, अभी वो जाग रहे हैं, सोए हुए हैं, जागने वाले हैं अभी, वो मानने को तैयार नहीं होता इंसान। तो इंसान के जज्बात और उसकी ख्वाहिशात इतनी ज़्यादा बाज़ औक़ात इंसान पर गालिब आ जाती हैं कि फिर वो मानना नहीं चाहता है उस चीज़ को जो उसके ख़िलाफ़ है। तो ये वक्ती तौर पर भी होता है कभी, और कभी अकीदे और इंसान की ज़िंदगी के उसूल के तौर पर भी हो जाता है, ख्वाहिशात का ग़ुलाम हक़ का इनकार करने वाला बन जाता है। तो आज के दौर में आपको देखने मिलेगा कि कई लोग हैं वो देखते हैं इस्लाम में ये पाबंदी वो पाबंदी वो पाबंदी, क्या करो सब ख़त्म हो जाएगा अगर मानो ही नहीं, तो फिर कहीं ना कहीं से चलते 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 कि वसवसा आता उनको, हाँ तो वो अच्छा लगता, क्यों, इसलिए कि यहाँ बहुत डेंजर है तो वो ले लेते, डूबते को तिनके का सहारा। इसीलिए उनके आर्ग्यूमेंट्स भी एकदम फ्लिम्सी होते हैं, एकदम मरियल दलीलें होती है, लेकिन आदमी उसी को लटक जाता है क्योंकि वो मानना चाहता है, आई वॉन्ट टू बिलीव, वो ये रहता है कि मेरे को मानना है इसको, मैं नहीं मानूंगा तो मुझको फिर ये मानना पड़ेगा और सब करना पड़ेगा, पांच टाइम के फजर को उठना पड़ेगा भाई, हाँ गर्मी के रोज़े रखने पड़ेंगे। तो अक्सर इंसान के इल्हाद में कहीं ना कहीं ख्वाहिश परस्ती का दखल होता है, आप देख लीजिए, और कहीं ना कहीं उसकी ज़िंदगी में कुछ हादसा होता है, कहीं ना कहीं उसके साथ बुरा हुआ होता है, जॉब नहीं मिल रहा, बीवी छोड़ के गई, हाँ ऐसा कुछ ना कुछ हुआ होता है, तो वो जो गुस्सा रहता है वो इस्लाम पे निकालता हो, वो गुस्सा किस पे निकालता, आप देख लो आप, अक्सर आपको मिलेगा कहीं ना कहीं उसकी ज़िंदगी में नाकामियाँ मायूसियाँ होती हैं और उसके नतीजे में इनकार आ जाता है, और शैतान ऐसे इंसान को आसानी से इतना ना मैं है ना हाथ पकड़ के नहीं जाता उसको, चल मेरे साथ मैं भी जा रहा तू भी चल, कहाँ जाता उधर, तो उसको किधर ले जाता हो, जहन्नम के रास्ते पर। तो जब भी इस तरह का ख्याल दिल में आए, अंबिया आके कहते थे अफिल्लाही शक्कुन फातिर समावाति वल अर्द, अल्लाह में तुमको शक है, आसमान और ज़मीन का पैदा करने वाला, इतना सब कुछ बना हुआ निज़ाम है, ये अपने आप बन जाता क्या, कोई बनाने वाला इसका नहीं है ना, कितना बेवकूफ़ बात है ये, सब अपने आप बन गया, अपने आप बनता कैसा बनता, कायनात का निज़ाम इतना डेलिकेट है, आपकी घड़ी भी नहीं उतनी डेलिकेट, आपका कंप्यूटर भी उतना डेलिकेट नहीं है, बॉडी का सिस्टम आप देखो,
अल्लाह का वजूद इतना ज़ाहिर है कि एक वाकई आदमी, अक़ल वाला आदमी मजबूर हो जाएगा मानने के लिए, अपने आप हो ही नहीं सकता है। DNA को स्टडी करेगा आदमी, लोग कैसा होता उसमें, ऑटोमेटिक स्टोर कर रहा हूँ, हाँ कोई डिसीजन किसी का नहीं, और सारी इन्फॉर्मेशन उसमें स्टोर हो रही, पास भी हो रही अगली नस्ल में, कैसा होता बेवकूफ़ आदमी। ये सारा निज़ाम अल्लाह का बनाया हुआ है। तो अल्लाह का वजूद है, अल्लाह से ज़्यादा यकीनी वजूद कुछ भी नहीं, अल्लाह का वजूद है। अल्लाह खालिक है, मालिक है, वो रब है हमारा, उसने हमको पैदा किया ताकि हम उसको अपना रब माने, अपना खालिक व मालिक और अपना माबूद माने। तो अल्लाह ताला है, ये यकीन के साथ चलना, कायनात खुद इस बात की गवाह है कि अल्लाह ताला है। तो ये पहली हदीस है जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने बताया था ऐसा दौर आएगा, लोग पूछते रहेंगे, फिर एक दौर ऐसा आएगा जिसमें लोग पूछने लगेंगे अल्लाह को किसने पैदा किया, और हम खुद उस दौर के गवाह हैं, हमसे पहले भी ऐसा दौर आया था। तो ऐसे वक्त में हमको क्या करना चाहिए, अपने ईमान पर जमे रहे। लोग नहीं मान रहे तो शक करना ठीक है, कल को लोग बोलें तुझ नहीं है, क्या करेंगे, सोचेंगे है कि नहीं, मैं घर पे जाके पूछेंगे, पर वो भी है कि नहीं मालूम है क्या अपने को, जो अपने को बोला तू है रे, शक मत कर। ऐसे लोग भी हैं दुनिया में जो वजूद पे ही शक करते हैं कि मालूम नहीं है कि नहीं हम लोग, और ये ख्वाब है कि क्या है, तो सवाल कि ख्वाब देख रहा कौन, फिर देखने वाला तो है ना, हाँ अगर ख्वाब भी है बोले ये सब ख्वाब है, हाँ ये हकीकत कुछ भी नहीं है, अब देख रहा कौन फिर, ये ख्वाब वजूद है ना। तो लोगों को कैसा है, बैठे बैठे फिलॉसफी नई नई निकालते, खुद भी परेशान होते और 100 लोगों को लेके मरते। इस्लाम सबसे प्यारा दीन है जो इंसान की अक्ल को और उसके जज्बात को तस्कीन देता है। अक्ल भी आदमी की उसकी फितरत के मुताबिक दीन है, मानने में कोई हिचकिचाहट नहीं होती कि एकदम साफ साफ सीधा सीधा दीन है ये, आदमी का दिल बराबर बोलता हाँ ये ढूंढ रहा था मैं, यही है सही, ये हमको नहीं लगता, क्यों, क्योंकि हम पैदाइशी है ना, अब्बा बोले करके मान रहे हम, अम्मा सिखाई, नानी अम्मा सिखाई करके मान रहे हम लोग। जो लोग गैर मुस्लिम से मुस्लिम होते हैं उनको लगता है कि ये वो चीज़ थी जिसकी तलाश में मैं था, उनको इस्लाम ऐसा लगता है जैसे कोई आदमी कड़ी धूप में रेगिस्तान में भटक रहा था और फिर अचानक उसको एक घड़ा मिला जिसमें ठंडा पानी था, वो पानी पी के जो लगता उसको वो इस्लाम कबूल करके लगता उसको, ऐसा प्यारा दीन है। ये तभी घूम के आएंगे, इस्लाम ही सुकून देने वाला और कुछ भी नहीं है, दूसरा कुछ है ही नहीं दुनिया में। तो यही दीन है और यही अकीदा है, अल्लाह का वजूद, अल्लाह का दीन, अल्लाह की शरीयत, अल्लाह के नबियों की तालीमात, आखरत का अकीदा, ये हक है। एक आदमी को चाहिए कि वो दूसरों के शक की वजह से अपने ईमान को कमज़ोर न करे। लोग नहीं माने ना माने, हम मानते हैं, ये मजबूती आदमी में होना चाहिए, उसके अंदर ये होना चाहिए कि पूरा गांव मेरा नहीं माना, पूरा शहर नहीं माना, मैं मानता, पूरा मुल्क नहीं मान रहा मेरा, मैं मानता, ये मजबूती उसके अंदर होना चाहिए। लेकिन हम लोग कैसे बाज़ औक़ात हो जाते, लोग नहीं मान रहे, सही है कि नहीं, मौलवी साहब देखो हदीस, हाँ लोग नहीं मान रहे तो हम शक करने लग जाते, नहीं लोग माने ना माने वो उनका मामला है, उनको जवाब देना है, मैं मानूंगा सही चीज़ सही है चाहे लोग माने या नहीं माने। मैं ताकीदन इसको इतना ज़्यादा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये दौर ऐसा है, साइंसी तहकीकात, पढ़ाई, मालूमात, इंटरनेट और घर पे अपने मोबाइल फ़ोन में ये भी सुन रहा, वो भी सुन रहा, वो भी सुन रहा, और आदमी क्या हो जा रहा, कन्फ्यूज़ हो जा रहा। नहीं, दीन हक है, इस्लाम हक है, अल्लाह की बात हक है, रसूल की बात हक है, उसको मानना, लोग न माने हमको फ़र्क नहीं पड़ता, लोग नहीं माने हमको फ़र्क नहीं पड़ता, हम मानेंगे। इसीलिए क्या कहा, अगर कोई आदमी ऐसा महसूस करे तो क्या बोले, मैं तो अल्लाह पे ईमान लाता भाई, आमन तो बिल्ला, मैं अल्लाह पे ईमान लाता, लोग माने ना माने मुझको लेना देना नहीं उससे, मैं मानता हूँ, ये मजबूती आदमी में होना चाहिए। अल्लाह ताला हमको समझता फरमाए। हदीस नंबर 2, ऐसा चला तो मुश्किल है, हाँ ऐसा नहीं इंशाल्लाह। इब्ने आदम का अल्लाह की शान में गुस्ताखी करना। عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا
قال الله اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك آدم کی اولاد ابن آدم یعنی انسان آدم کا بیٹا کون آپ بولیں گے قابل کے بارے میں بات ہو رہی نہیں آدم کی اولاد یعنی انسان ہم ابن آدم كذبني ابن آدم ابن آدم میری تکذیب کرتا ہے مجھ کو جھٹلاتا ہے ولم يكن له ذلك جبکہ اس کے لیے مناسب نہیں کہ ایسا کرے وشتمنی اور مجھے برا کہتا ہے یا زیادہ واضح الفاظ میں کہیں گالی دیتا ہے میری شان میں گستاخی کرتا ہے ولم يكن له ذلك اور یہ بھی اس کے لیے ہرگز بھی جائز یا مناسب نہیں تھا فاما تکذیبہ ایایا فزعم انی لا اقدر ان اعیدہ کما کان اس کا میرے مجھے جھٹلانا یہ ہے کہ وہ کہتا ہے وہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں اس پر قادر نہیں کہ اسے دوبارہ جیسا پیدا ہوا تھا ویسا واپس سے پیدا کروں لوٹاؤں اس کو دوبارہ پیدا کروں جیسا وہ پہلی مرتبہ تھا وَأَمَّا شَتْمُهُ اِيَّا اور مجھے برا کہنا اس کا یہ ہے فَقَوْلُهُ لِي وَلَد اس کا یہ کہنا کہ میرے اولاد ہے میرے کیا ہیں مجھے بھی اولاد ہیں فَسُبْحَانِ أَنْ أَتَّخِذَ صَاحِبَةً أَوْ وَلَدًا پاک ہوں میں اس بات سے کہ میں کسی کو اپنی بیوی یا کسی کو اپنا بیٹا بناؤں امام البخاری نے اس کو روایت کیا ہے حدیث نمبر 4482 پر اس حدیث میں دو باتیں ہیں ایک اللہ کی قدرت کا انکار دوسرے اللہ کے لیے اولاد کا اقرار یہ دونوں اللہ کی شان میں گستاخی اور اللہ کو جھٹلانا ہے اللہ نے وعدہ کیا کہ اللہ واپس سے پیدا کرے گا سب کو یہ کہنا کہ نہیں کر سکتا اللہ تعالیٰ یہ اللہ تعالیٰ کی کیا ہے اللہ کو جھٹلانا ہے آخرت ہے آخرت اتنی ہی یقینی ہے یا دوسرے الفاظ میں کہیں دوسری زندگی اتنی ہی یقینی ہے جتنی پہلی پہلے بار پیدا ہوا پوچھ کے پیدا کی تیرے کو ہونا ہے جانا ہے دنیا میں ہاں میں جانا چاہتا ہوں پھر آیا دنیا میں پوچھے تھے تیرے کو کوئی اللہ نے دنیا میں آنے کے لیے پوچھا کسی نے نہیں تو دوسری بار کون پوچھیں گے تجھ سے ہونا ہے کہ پیدا تجھ کو ہاں ہم اپنے اختیار سے پیدا ہوئے کون سے ملک میں کون سی تاریخ کو لڑکا کے لڑکی گورا کے کالا صحت مند کے کمزور خاندان میں ہاں غریب امیر تیری چوائس تھی پہلی مرتبہ پیدا ہونے میں نہیں دوسری بار رہے گی چوائس بولے میں پیدا نہیں ہونے والا دوسری بار کون بولا تو واپس سے اللہ چاہے تو پیدا کر سکتا ہے اللہ اور اللہ نے وعدہ کیا کہ کرے گا تو واپس سے پیدا ہونا بولے کیسا ہو سکتے قبر میں گئے نا ہاں قبر میں گئے واپس پیدا نہیں ہو سکتے ماں کے پیٹ میں کیسا تھا شروعات میں زندہ تھا نطفہ ہاں پھر اس کے بعد علاقہ مضغہ اس کے بعد پیدا ہوا اتنا سا تھا پیٹ میں بیٹھا تھا ہاں بالکل ایک دم سردی لگ رہی بول کے ہاں کیسا ایک دم سمٹ کے کیسا دیکھیے بچہ کیسا رہتا ماں کے پیٹ میں پاؤں پھیلا کے سوتا اتنی جگہ ہے نہیں وہ ایسا کیوں ہوتا کبھی سوچتے ہم لوگ بہت ساری چیزیں اتنی آبویس ہوتی ہیں کہ ہم ان کا الٹا نہیں سوچنے کی وجہ سے اس کی حکمت نہیں سمجھ پاتے ہیں کہ کتنی وزڈم ہے اس کے اندر بچہ ایسا سمٹا ہوا کیوں رہتا کیونکہ اللہ نے بنایا اس کو ایسا سارے بچے اسی رہتے ہاں کروڑ پہ سو رہا لمبے پاؤ کر کے کوئی بچہ ملا آپ کو ایسا اللہ نے بنایا اس کو کیونکہ جگہ اتنی ہے اور بالکل پہلے ایک دم منی کی صورت میں داخل ہوتا پھر جمتا علاقہ بنتا اور پھر اس کے بعد مضغہ پھر اس پہ گوشت آنا ہڈیاں ہونا اندر پورا جسم بننا یہاں تک کہ بال بھی اس کو آتے ناخن بھی اس کو آتے کیسا آتے اندر کے اندر باہر بنا سکتے ایسا نہیں اندر اللہ تعالیٰ اس کو بناتا ہے تو ایک بے جان مادے سے اللہ تعالیٰ پھر جان آتی نا اس میں کہ پہلی جان رہتی ہے پہلے تو ایک قطرہ رہتا ہو بس ایک قطرے سے جو اللہ تعالیٰ انسان بنا سکتا ہے وہ ہڈیوں سے واپس انسان نہیں بنا سکتا ہے سوچیے وہ قطرہ ہیں ہڈی بھی نہیں تھی اس کے اندر تو ایک قطرے سے ہڈی کہاں سے آتی ہے آتی کوئی ڈاکٹر آپ کو ملا ایسا یہ ڈراپس دے رہا ہوں پیٹ میں جا کے ہڈی بننے والی ہے ایسا وہی قطرہ اللہ تعالیٰ پیٹ ماں کے رحم میں جانے کے بعد
उसी एक कतरे से गोश्त भी बनता, हड्डी भी बनती, नाखून भी बनते, बाल भी बनते और उसमें रगें, पट्टे, खून और न जाने कितनी सारी चीज़ें, नसें, कितनी क्या क्या बनता उसमें, आँखें, पलकें, सब बनता उससे। किससे बनाओ? कतरे से। जो इतना कादिर है वो कब्र में से खड़ा नहीं कर सकता तुझको। तो ये अल्लाह ताला की कुदरत का इनकार है। एक आदमी ये माने कि अल्लाह जो चाहे कर सकता है, अल्लाह अगर हुक्म दे दे तो इंसान फौरन कब्र से खड़ा हो जाए, तो ये कुदरत, ये अकीदा और अकल के ख़िलाफ़ नहीं है ये, और ये मुशाहदे के ख़िलाफ़ नहीं है। देख चुका है ये इस चीज़ को, होता ऐसा। लेकिन क्या है, आदमी वापस से उसको मानने के लिए शक करता उसमें। अल्लाह ताला कादिर है। तो कज़्ज़बनी इब्न आदम वलम यकुल लहू ज़ालिक, इब्न आदम मुझे झुठलाता है जबकि उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था। वशतमनी वलम यकुल लम यकुल लहू ज़ालिक, और मुझे बुरा कहता, मेरी शान में गुस्ताखी करता है जबकि उसके लिए बिल्कुल ठीक नहीं ऐसा करना। मुझे झुठलाना ये कि वो कहता है कि मैं दोबारा उसे जैसा पैदा किया था वापस से पैदा नहीं कर सकता, और उसका मुझको गाली देना, मेरी शान में गुस्ताखी करना ये है कि उसका ये कहना कि मेरे भी औलाद है, मेरा बेटा है। ईसा अलैहिस्सलाम को, उज़ैर अलैहिस्सलाम को या मुशरिकीन बेटियाँ मानते थे फरिश्तों को, अल्लाह के औलाद मानना ये अल्लाह की शान में गुस्ताखी है। और इसलिए कहा फसुबहानी, मैं पाक हूँ इससे, मैं पाक हूँ इससे कि अन अत्तखिद साहिबतन अव वलदा, कि मैं किसी को अपनी बीवी बनाऊँ या अपना बेटा बनाऊँ। एक जगह कुरान में सूरह अनाम में अल्लाह ने कहा कि अन्ना यकूनु लहू वलदन वलम तकुल लहू साहिबा, बेटा मान रहा और बीवी नहीं मानता, उसके बेटा कैसे होगा जबकि उसकी बीवी नहीं है। जब तू मखलूक के वस्त को अल्लाह से जोड़ा तो मखलूक में ऐसे ही बेटा पैदा होता क्या? बीवी से पैदा होता ना, तो अल्लाह को कैसा पैदा हुआ? अल्लाह की बीवी है तो बीवी नहीं मानता लेकिन बेटा मानता, ऐसा कैसा? तो अल्लाह ताला ने फरमाया जब उसके बीवी नहीं तो बेटा कहाँ से होगा। और यहाँ ये कहा फसुबहानी, कोई कहे कि नहीं अल्लाह चाहे तो किसी को बेटा बना सकता ना, हम लोग बोलते हैं ना ए बेटा इधर आ, तो अल्लाह किसी को बेटा बनाए तो तेरे को प्रॉब्लम क्या है? कोई ईसाई आपसे कह सकता है उस जो चाहे कर सकता कि नहीं? बोले हाँ जो चाहे कर सकता है। किसी को बेटा बना सकता कि नहीं बना सकता? हाँ कि ना? हाँ हाँ, कोई ये कह सकता है आपसे कि अगर वो चाहे तो नहीं कर सकता क्या किसी को अपना बेटा? तो किसी को प्यार से बेटा बोलता कि नहीं? वो प्यार से किसी को बेटा बोल दिया तो तेरे को कोई आपत्ति है क्या? तो हम क्या बोलेंगे? फसुबहानी वमा यंबगी लिर्रहमान अन यत्तखिदा वलदा। कुरान में अल्लाह ने सूरह मरियम में क्या कहा? रहमान की शान के लायक नहीं है कि वो किसी को अपना बेटा बनाए। ये प्यार से बोलने का, चाहे तो बनाए, कुदरत है, कर सकता कि नहीं कर सकता की बात नहीं है, अल्लाह की शान के मुताबिक नहीं है कि किसी को बेटा बनाए। तो अल्लाह ताला हरगिज़ भी ऐसा काम नहीं करेगा जो अल्लाह की शान के मुताबिक नहीं है। तो ये अल्लाह की शान में गुस्ताखी कि उसके कोई बेटा हो, कोई बेटे का अकीदा रखे। तो इस हदीस से बात मालूम होती है कि दो बातें हैं, एक आखिरत में दोबारा पैदा होना, दूसरे अल्लाह के औलाद होना या बीवी होना। ये दोनों भी चीज़ें क्या हैं? अल्लाह ताला की शान के मुताबिक नहीं है। अल्लाह ताला दोबारा पैदा कर सकता है, वो कादिर है। जब पहली बार पैदा किया तो दूसरी बार भी पैदा कर सकता है। और अल्लाह के कोई बेटा नहीं और उसकी कोई बीवी नहीं है, बेटी बेटी भी नहीं है, बेटा भी नहीं और बेटी भी नहीं। तो ये हदीस बताती है कि अल्लाह के बारे में इस तरह का अकीदा रखना गलत है। नंबर तीन, एक बहुत बड़ी हदीस है और बहुत अजीम शान हदीस है। इस हदीस पर मुस्तकिल एक किताब है इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की। इस हदीस पर जो आगे आएगी, वक्त हो गया? अच्छा, इस हदीस पर एक मुस्तकिल किताब है इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की, जिसमें उन्होंने इस हदीस को समझाया है कि अल्लाह ताला अपने बंदों से ख़िताब करके कितनी सारी बातें कहता है। तो मैं समझता हूँ हमारा वक्त हो गया है।